नमस्कार। आज इस वीडियो में देखते हैं हम गैंगटॉक का पूरा एरियल व्यू। इसका बुकिंग कैसे होता है, कैसे और कहां से होता है, इससे पहले आप मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसका बुकिंग गैंगटॉक का एमजी रोड में स्थित सिक्किम टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का ऑफिस है, जो स्टेट बैंक के बिल्कुल सामने है। वहां से आप इसका बुकिंग एडवांस में कर सकते हैं और इसका टेक ऑफ बुर्तुक में हेलीपैड से होता है। और इसका फेयर जो है अभी का डेट में 9,500 रुपीज़ पर राइड है, जिसमें आप 5 लोग, कम से कम 5 लोग जा सकते हैं। अगर आप 2, 3 या 4 लोग जा रहे हैं तो इसका कैपेसिटी है 5 सीटर। तो आप अपने साथ एक गाइड को ले जाए ताकि आपको सारा चीज़ एरियल व्यू से बता। Once again, thank you for watching this video. Please don't forget to like and subscribe. Thank you.